अस्सलाम वालेकुम भाई, फिर से लाया हूँ एक बार बरबरा मेल अदन। 30 केजी वज़न होगा, 28 से 30 केजी वज़न अदन। ब्लैक कलर, यूनिक कलर है भाई। और आपके लिए वाइट आइस की फीमेल ला रहा हूँ, सींग वाली। एक 2 दांत, एक 4 दांत है, एक 6 दांत है। जो फीमेल लेने में दोनों लोडेड हैं। जिस भाई को लेना है हमारे से बात करें। वाइट आइस में यूनिक कलर, यूनिक बर्बरी, यूनिक बर्बरी, यूनिक बर्बरी माशाल्लाह। मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, देखिए ज़रूर वीडियो। अच्छे से अच्छे इंशाल्लाह वीडियो लाते रहेंगे आपके लिए। अल्लाह हाफिज। छोड़ दे, ध्यान दे। अक्खा खाल दिया।